तो गाइस फाइनली LG की W10 बैटरी आ चुकी है, जो कि नाइलो ब्रांड में आएगी 6 महीने वारंटी के साथ में, जो कि एकदम ज़बरदस्त पैकिंग की और क्वालिटी भी ज़बरदस्त है। आप देख सकते हो, ये है, पीछे स्टिकर भी मिल जाता है जो कि आप मोबाइल में लगाने के लिए आपके काम आता है। एंड ये इनके वारंटी स्टिकर है। और ये बैटरी आएगी 4100 mAh में, मतलब 4000 mAh और 4100 mAh में, जो कि 100 mAh इसमें एक्स्ट्रा ही है। और आप देख सकते हो इसका वेट 0.049 ग्राम्स। आप अंदाज़ा लगा सकते हो बैटरी में आपको कितना अच्छा बैकअप मिलेगा। अगर आपको ये बैटरी चाहिए तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं हमें, हमारे पास अवेलेबल है, या आप हमारी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं backupfactory.in। तो गाइस मिलता हूँ अगली वीडियो में। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा 50 रुपीज़ का कोई भी बैटरी में, ठीक है। चलो मिलता हूँ।